और ट्रेकिया का ये डिवाइडेंस है, और यहाँ पे ये है आपके लंग्स। बहुत ध्यान से समझिएगा, मैं ऑस्कल्टेशन के ब्रेथ साउंड बता रहा हूं, ऑस्कल्टेशन के ब्रेथ साउंड, ब्रेथ साउंड, बिल्कुल सर। ट्रेकिया के ऊपर जो साउंड आता है ना, इसको हम कहते हैं ब्रोंकियल साउंड, इसको हम लोग कहते हैं ब्रोंकियल साउंड। और यहां पे ये प्राइमरी ब्रोंकस है, इसके ऊपर राइट प्राइमरी ब्रोंकस है, लेफ्ट, यहां पे ये जो प्राइमरी ब्रोंकस है इसके ऊपर जो साउंड आता है इसको कहते हैं ब्रोंकोवेसिकुलर साउंड, ब्रोंकोवेसिकुलर साउंड। और लंग्स पे जो सुनाई देता है ना यहां पे, इसको कहते हैं वेसिकुलर साउंड। ये हाई पिच का होता है, ये मीडियम पिच होती है, ये लो पिच होती है। ये नॉर्मल ब्रेथ साउंड माने जाते हैं। ये ऑस्कल्टेशन से हम पता करते हैं, मतलब हम इंस्ट्रूमेंट से पता करते हैं, मतलब हम स्टेथोस्कोप से पता करते हैं, मतलब हमने कोई इंस्ट्रूमेंट का यूज किया है तब जाके हमें ये साउंड सुनाई देते हैं। ठीक है सर, डन, समझ गए। तो ये ब्रोंकियल साउंड की बात कर रहे हैं। न्यूमोनिया के केस में ब्रोंकियल साउंड तो है ही, पर साथ में कुछ एडवेंशियस साउंड भी सुनाई देते हैं। सर एक होता है एडवेंशियस साउंड। एडवेंशियस साउंड कौन से होते हैं? ये भी ऑस्कल्टेशन से सुनाई देते हैं। आपने कई नाम सुने होंगे, मैं अक्सर क्लासेस में बताता हूं। पूजा शर्मा ऋषिकेश वाली, उसकी क्लास फाइन है। प्लूराइटिक फ्रिक्शन साउंड, स्ट्राइडर साउंड, रोंकी साउंड, विजिंग साउंड, क्रैकल साउंड, फाइन क्रैकल साउंड। ये जो साउंड आप सुनते हैं इंस्ट्रूमेंट के जरिए सुनते हैं, और इन्हीं को हम लोग कह देते हैं बेटा ऑस्कल्टेशन साउंड। एग्री? क्वेश्चन में बहुत ध्यान से देखिएगा, इसमें ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड भी दे रखा है और क्रिपिटेशंस भी दे रखा है, मतलब क्रैकल साउंड का भी जिक्र किया हुआ है। तो पहली बार में हमें सब कुछ मिल चुका है। वो क्या है कि सर ऑस्कल्टेटरी फाइंडिंग का जिक्र किया है, तो इसका मतलब रेजोनेटिंग, हाइपर रेजोनेटिंग, डल साउंड, उसका तो नामो निशान ही नहीं है। ऑस्कल्टेशन पूछा है, मतलब इंस्ट्रूमेंट से सुना है, और इंस्ट्रूमेंट में हमने कई साउंड देखे अभी, प्लूराइटिक फ्रिक्शन साउंड, रोंकी साउंड, स्ट्राइडर साउंड, विजिंग साउंड। एग्री हो ना? बिल्कुल सर। क्रैकल और द कोर्स क्रैकल, फाइन क्रैकल, रेल, है ना, कई नाम है ऐसे। डन सर। अगर हम डिस्कशन करें तो यहां पे ये वाला आंसर सही रहेगा। विच ऑफ द फॉलोइंग इज द मोस्ट कैरेक्टरिस्टिक ऑस्कल्टेटरी फाइंडिंग इन द न्यूमोनिया? न्यूमोनिया के केस में एल्यूलाई में पानी भर जाता है, और जब हवा उसमें से जाएगी तो उसमें से जो साउंड आएगा वो क्रैकल साउंड होगा। एग्री? चलो